الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. امیر اہل سنت سے آسان شادی کے بارے میں سوال جواب. یہ رسالہ امیر اہل سنت دامت برکاتہ العالیہ سے کیے گئے سوالات اور ان کے جوابات پر مشتمل ہے. دعائیں جانشین امیر اہل سنت. یا رب المصطفیٰ، جو کوئی 17 صفحات کا رسالہ امیر اہل سنت سے آسان شادی کے بارے میں سوال جواب پڑھ یا سن لے، اسے نکاح کی سنت شریعت کے مطابق ادا کرنے اور غیر شرعی رسم و رواج سے بچا کر اپنے پیارے پیارے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر چلنے کی توفیق عطا فرما. آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. درود شریف کی فضیلت. منقول ہے، ایک شخص کو انتقال کے بعد کسی نے خواب میں سر پر مجوسیوں یعنی آتش پرستوں کی ٹوپی پہنے ہوئے دیکھا تو اس کا سبب پوچھا. اس نے جواب دیا، جب کبھی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک آتا میں درود شریف نہ پڑھتا تھا. اس گناہ کی نحوست سے مجھ سے معرفت اور ایمان سلب کر لیے گئے یعنی چھین لیے گئے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. نکاح مہنگا ہونے کی وجوہات. سوال، آج کل نکاح مہنگے سے مہنگا ہوتا جا رہا ہے اور اس سلسلے میں نت نئے غیر شرعی طریقے آتے جا رہے ہیں، لہذا آپ سے گزارش ہے کہ اس بارے میں رہنمائی فرما دیجئے. جواب، نکاح بالکل مفت تھا مگر اب مہنگا ہو گیا ہے. یاد رکھیے، نکاح میں ایک پیسہ بھی واجب نہیں ہے کہ پیسہ نہیں ہوگا تو نکاح نہیں ہوگا. البتہ مہر واجب ہوتا ہے اور اس کی کم از کم مقدار 2 تولے 7.5 ماشے چاندی ہے، جس کی رقم پاکستانی کرنسی کے حساب سے 28 نومبر 2019 کے مطابق تقریباً 3000 روپے بنتی ہے. تو یوں نکاح کرنا گویا مفت ہی ہے. شادی کی پہلی رات گزار کر ولیمہ کرنا سنت ہے، لیکن اس کے لیے شادی ہال بک کروانا ضروری نہیں ہے. اسی طرح نکاح کے لیے بھی شادی ہال بک کروانا ضروری نہیں. امیر اہل سنت کا نکاح اور ولیمہ. الحمدللہ، میرا نکاح میمن مسجد بولڈر مارکیٹ میں ہوا تھا اور میری درخواست پر مفتی اعظم پاکستان مفتی وقار الدین صاحب رحمت اللہ علیہ نکاح پڑھانے تشریف لائے تھے. ہم بلڈنگ کی دوسری منزل پر رہتے تھے جبکہ نیچے رہنے والے ہمارے پڑوسی کا گھر بڑا تھا، تو اس میں میرا ولیمہ ہوا تھا. میں نے شادی کے موقع پر اپنے گھر کو دلہن کی طرح سجایا بھی نہیں تھا، البتہ شاید 2-4 ٹیوب لائٹیں لگائی تھیں اور ٹیپ ریکارڈر پر نعت شریف چلائی تھی. اللہ پاک کی رحمت اور کرم سے ہمارے یہاں شروع سے ہی گانے باجے کا تصور نہیں ہے. یاد رہے، شادی پر لینا دینا اور سونا کپڑے وغیرہ جو معاملات ہوتے ہیں، یہ میری شادی پر بھی ہوئے تھے اور یہ جائز بھی ہے. اسی طرح مہر کی کم از کم مقدار 2 تولے 7.5 ماشے چاندی ہے، جبکہ زیادہ سے زیادہ کی کوئی حد مقرر نہیں ہے، لہذا کوئی کتنا ہی مہر رکھے جائز ہے، لیکن مہر درمیانے درجے کا ہو تاکہ بوجھ نہ پڑے. بوڑھے باپ کی پنکھے سے لٹکی ہوئی لاش. عبرتناک واقعہ. آج کل لوگ شادیوں میں مکان وغیرہ کی ڈیمانڈ کر کے ایک دوسرے کو پریشان کرتے ہیں، جس کی وجہ سے بعض اوقات معاملہ خودکشی تک جا پہنچتا ہے. چنانچہ میں نے سوشل میڈیا پر ایک پوسٹ دیکھی جس میں ایک بوڑھے آدمی کی لاش پنکھے سے لٹکی ہوئی تھی اور ساتھ میں کچھ اس طرح تحریر تھا، یہ بوڑھا آدمی اپنی بیٹی کی شادی کر رہا تھا، دولہے والے رخصتی سے پہلے طرح طرح کی ڈیمانڈیں کر رہے تھے کہ یہ چیز لے کر دو اور وہ چیز لے کر دو، جبکہ یہ قرضے لے کر ان کی ڈیمانڈیں پوری کر رہا تھا. رخصتی سے 2 دن پہلے دولہا نے یہ مطالبہ کیا
कि अगर मुझे फलां कार दिलाओगे तो मैं बारात लेकर आऊंगा, वरना नहीं आऊंगा। अब इस बेचारे बूढ़े बाप ने बेटी के ससुराल से कहा, आप लोगों की डिमांडें पूरी करते करते पहले ही मुझ पर बहुत सारा कर्जा चढ़ चुका है, लिहाजा अब ऐसा करके मुझे मजीद आजमाइश में मत डालो। मगर दूल्हे मियाँ अपने मुतालबे पर अड़े रहे और बारात ले जाने से मना कर दिया। बिलाखिर नतीजा ये निकला कि इस बूढ़े बाप ने दिल बर्दाश्ता होकर खुदकुशी कर ली। दूल्हा वालों के माली मुतालबे रिश्वत हैं। दूल्हा वालों का दुल्हन वालों से माली मुतालबे करना रिश्वत की एक सूरत और हराम है। अगरचे लड़की का बाप बेचारा अपनी इज्जत बचाने और अपनी बच्ची को रुखसत करने के लिए मजबूरन डिमांड पूरी कर भी दे, मगर मांगने वाला गुनाहगार है। हमारे यहाँ शादियों में दूल्हा वालों की तरफ से मुतालबे करना आम हो चुका है। कभी दुल्हन वालों से एसी का मुतालबा किया जाता है और कभी मकान दिलवाने का, हालांकि रहने के लिए मकान का इंतजाम करना लड़के पर वाजिब है। आजकल लड़की वाले बेचारे मजबूरन लाखों करोड़ों के मकानात दे रहे हैं कि जाहिर है लड़कियों की शादियां करनी है और लड़कियां ज्यादा पैदा हो रही हैं। हमारी कुतियाना मेमन बिरादरी में लड़के वाले लड़की वालों से मकान का मुतालबा नहीं करते, बल्कि लड़का खुद मकान का इंतजाम करता है। लेकिन एक मेमन बिरादरी ऐसी भी है जिसमें लड़की वालों को मकान देना पड़ता है। इस तरह की चीज़ों से बेचारे समाजी इदारे वाले कुड़ते हैं। जैसा कि अभी हाल ही में मेरे गरीब खाने यानी घर पर मेमन बिरादरी से ताल्लुक रखने वाले एक बड़े समाजी इदारे के ओहदेदार और मुख्तलिफ मेमन बरादरियों के बड़े बड़े लोग तशरीफ लाए थे और वो बेचारे भी इस हवाले से अपनी कुड़न का इजहार कर रहे थे। मैंने देखा है कि शादी पर करोड़ों रुपए खर्च किए जाते हैं और फिर कुछ ही दिनों में तलाक हो जाती है, या फिर मियाँ बीवी या सास बहू की आपस में नहीं बनती और लड़की मेके चली जाती है। अल्लाह पाक अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर रहम फरमाए। आमीन बिजाही खातमिन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल, बहुत से लोग ये कहते नजर आते हैं कि गलत रस्मों ने शादी को बड़ा मुश्किल बना दिया है, मगर इन रस्मों को खत्म करने के लिए वो अमली तौर पर मैदान में नहीं आते। यहाँ तक कि अगर उनके अपने घर के किसी फर्द की शादी हो तो वो भी इन रस्मों में मुबतला नजर आते हैं। इस हवाले से आप क्या फरमाते हैं? जवाब, बहुत से लोगों की कुड़न होती है, जैसा कि मेरी कुड़न है, और मैं मदनी चैनल के जरिए इस हवाले से अर्ज करता रहता हूँ। लेकिन अब मेरे खानदान में कुछ ऐसा हो तो मैं क्या कर सकता हूँ? जाहिर खानदान का हर हर फर्द बात माने ये जरूरी नहीं है। इसी तरह जो समाजी इदारों के लीडर होते हैं, इनमें से बाज वाकई दुखी होते हैं और उन्हें अपनी कौम का दर्द होता है, लेकिन इनके यहाँ भी अगर कोई तकरीब होगी तो भले ही ये नाराज हों और घर में बदमजगी हो, इनकी बात नहीं मानी जाएगी। याद रहे, जवान औलाद के सामने समाजी इदारे का ये बूढ़ा बेचारा क्या करे? अगर किसी रस्म को रोकने की कोशिश करेगा तो यही बदनाम होगा। तो यूं बाज समाजी लीडर बड़े दर्द वाले होते हैं, मगर इन बेचारों की घर में चलती नहीं है। अगर किसी लड़की की शादी करनी हो और समाजी लीडर ये चाहे कि बिल्कुल सादगी से हो जाए, तो लड़के वाले बोलते हैं ये रस्म भी होगी और वो रस्म भी होगी। तो अब ये बेचारा क्या करे? अगर जवान लड़की बैठी रहेगी तो गुनाहों के दरवाजे खुलेंगे और फिर बहुत सी खराबियां होंगी। इसलिए बेचारा समाजी रहनुमा ना चाहते हुए भी रस्मों में फंस जाता होगा और फिर मुआशरे में इसकी बदनामी भी होती होगी कि ये बोलता यूं है और करता यूं है। जो इस्लाह की बात करें, उनका मजाक उड़ाना और उन पर तनकीद करना ये दिल आजार तरीका है। जो बेचारे गलत रस्में खत्म करने का कहें, हमें उनकी हौसला अफजाई करनी चाहिए और उनके बारे में हुस्ने जन रखना चाहिए कि ये मुसलमान हैं, लिहाजा महज जबानी नहीं
بلکہ دل سے بولتے ہوں گے۔ اگر سماجی رہنما طلاق کے بارے میں بولے کہ آج کل طلاقیں زیادہ ہو رہی ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، تو اب اگر ان کے خاندان میں کوئی طلاق ہو جائے تو ان کو برا بھلا بولنا ٹھیک نہیں ہے، کہ بعض اوقات ایسے حالات پیدا ہو جاتے ہیں کہ گھر بنتا ہی نہیں ہے اور طلاق دینا ضروری ہو جاتا ہے، اس لیے ان کے یہاں بھی طلاق ہو جاتی ہوگی۔ سوال، نکاح کے بعد جب دعا مانگی جاتی ہے تو دور بیٹھے لوگوں کو آواز نہیں آتی، اور جو قریب بیٹھے ہوتے ہیں وہ بھی شور کی وجہ سے نہیں سن پاتے، لیکن سب ہاتھ اٹھائے ہوئے ہوتے ہیں، ایسے موقع پر کیا کرنا چاہیے؟ آیا دعا مانگی جائے یا خاموش رہا جائے؟ جواب، اگر کوئی دعا مانگ رہا ہو تو اس کی دعا سننا واجب نہیں ہے، اپنے طور پر بھی دعا مانگ سکتے ہیں۔ نکاح کی تقریب میں ان کے لیے دعا کرنی چاہیے جن کا نکاح ہو رہا ہے، کہ اللہ پاک ان کی شادی خانہ آبادی فرمائے، ان کا گھر شاد و آباد رکھے۔ شادی خانہ آبادی کا مطلب یہ ہے کہ ان کا گھر آباد رہے، ان کے گھر میں ٹوٹ پھوٹ نہ ہو، لڑائی جھگڑے نہ ہوں، ساس بہو کی جنگ عظیم نہ چھڑے، کسی قسم کا ہنگامہ نہ ہو، طلاق کی نوبت نہ آئے، بلکہ یہ لوگ تقوی و پرہیزگاری کے ساتھ اللہ پاک اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت میں زندگی بسر کریں۔ افسوس، یہ چیزیں اب ہم میں نہیں ہیں، باتیں بڑی بڑی کرتے ہیں لیکن عمل کچھ نہیں ہے، کردار کے بہت مسائل ہیں۔ شادی خانہ آبادی کا یہی مطلب ہے، اور جو اس کا الٹ ہو وہ شادی خانہ بربادی ہے، مگر یہ لفظ عوام میں اتنا مشہور نہیں ہے۔ منگنی میں 5 من مٹھائی لے کر آنا۔ سوال، اگر لڑکی والے لڑکے والوں سے کہیں کہ منگنی میں 5 من مٹھائی لے کر آنا اور لڑکے والوں کی اتنی گنجائش نہ ہو تو وہ کیا کریں؟ ایس ایم ایس کے ذریعے سوال۔ جواب، کہیں کہیں ایسا ہے جیسے میمن برادری میں خرچے کی وجہ سے لڑکی والے آزمائش میں ہوتے ہیں، اور بعض برادریوں میں لڑکے والے آزمائش میں ہوتے ہیں۔ بہرحال مٹھائی نہ تو 5 من مانگی جائے اور نہ ہی 5 کلو، کیونکہ دینے والا اس وجہ سے دیتا ہے کہ اگر نہ دی تو شادی نہیں ہوگی، یا یہ لوگ ہماری بچی یا بچے کو تکلیف دیں گے، یا سامنے والے کے شر سے بچنا مقصود ہوتا ہے کہ نہ دینے کی صورت میں وہ ہمیں کنجوس کہیں گے، طرح طرح کی باتیں کریں گے اور جھوٹ سچ ملا کر ہماری جگ ہنسائی کا سبب بنیں گے۔ یاد رکھیے، اس وجہ سے مٹھائی یا کوئی بھی چیز دینا رشوت کہلائے گا اور لینے والا گناہگار ہوگا۔ دینے والا چونکہ شر یا برائی سے بچنے یا اپنی عزت کی حفاظت کے لیے دے رہا ہے، اس لیے اس پر گناہگار ہونے کا حکم نہیں ہوگا۔ شادی بیاہ کی تقریب میں تاخیر کی وجہ اور اس کا حل۔ سوال، شادی کارڈ پر کھانے کا جو وقت لکھا ہوتا ہے اس وقت کے مطابق کھانا نہیں کھلایا جاتا، تو کیا یہ وقت لکھنا جھوٹ میں شمار ہوگا؟ جواب، لوگ ہی نہ آئیں تو کھانا کس کو کھلائیں؟ عام طور پر لوگ وقت پر نہیں آتے، جس کی وجہ سے کھانا لیٹ ہو جاتا ہے۔ لوگوں کا یہ ذہن بن گیا ہے کہ اگر کارڈ پر 10 بجے کا لکھا ہے تو کھانا 11 بجے سے پہلے شروع نہیں ہوگا، لہذا اگر ہم لکھے ہوئے وقت کے حساب سے جائیں گے تو کافی دیر تک شادی حال میں پھنسے رہیں گے۔ تو یوں اب لوگوں کی تاخیر سے آنے کی ایسی عادت بن گئی ہے کہ جس کی اصلاح بہت مشکل ہے۔ سماجی ادارے والے اگر اپنی اپنی کمیونٹی کے لوگوں کو سمجھائیں تو ہو سکتا ہے اس کا کچھ حل نکل آئے، ورنہ خالی قانون پاس کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، کیونکہ قانون صرف تحریر میں آ جائے گا اور پھر بعد میں پتہ بھی نہیں ہوگا کہ قانون بنا بھی تھا یا نہیں، بلکہ قانون بنانے والے خود بھی اسے بھول جائیں گے۔ بہتر یہی ہے کہ ایک مجلس اس کام کے لیے بنائی جائے اور وہ یہ سارے معاملات حل کرنے کی کوشش کرے۔ جیسا کہ اگر اس ماہ ہماری برادری میں 3 شادیاں ہیں تو یہ مجلس دولہا اور دلہن میں سے ہر فریق کے پاس جائے،
और उनको मोहब्बत से समझा कर इस बात पर राजी करे कि दूल्हा इतने बजे आ जाएगा, और दुल्हन वाले भी मजलिस से बोलें कि आप फिक्र ना करें, हमारा खाना दूल्हा वालों के आने से पहले ही शादी हाल में मौजूद होगा और हम खाने का इंतज़ार नहीं करवाएंगे। इस तरह अगर कोई समाजी इदारा आगे आएगा तो उसकी देखा देखी दूसरे समाजी इदारे भी ऐसा करने लगेंगे और यूं निज़ाम में कुछ ना कुछ बेहतरी आ जाएगी। सिर्फ बातें और देर देर तक बहसो मुबाहिसा करने और ज़बरदस्ती की हमदर्दियां दिखाने से कुछ नहीं होगा। सवाल, हमारे माशरे में ये रिवाज भी है कि हज पर जाने वाले को करीबी रिश्तेदारों के लिए तहाइफ का बंदोबस्त करना पड़ता है, इस बारे में रहनुमाई फरमा दीजिए। जवाब, बाज़ बेचारे हज की इस्तेताअत रखने के बावजूद भी हज पर नहीं जा पाते, इसलिए कि उनके पास हज का खर्चा तो होता है मगर रवाज के मुताबिक रिश्तेदारों को तहाइफ देने के लिए खतीर रकम नहीं होती। अगर हज का खर्चा 5 लाख है तो बतौर मुबालगा कहूँ तो उन्हें 15 लाख दरकार होंगे, क्योंकि नंद को ये देना है, भावज को वो देना है, बेटी को ये देना है तो बाप को वो देना है, माँ और सास को भी फुला फुला तोहफा देना है। यूँ इतने सारे रिवाज इस जालिम मुआशरे ने डाल दिए हैं कि लोग इस डर से हज पर नहीं जा पाते कि अगर हज के लिए जाएंगे तो रस्म व रवाज के मुताबिक रिश्तेदारों को तहाइफ देने पड़ेंगे, वरना वो नाराज़ हो जाएंगे और बातें बनाएंगे। जाहिर है जो तहाइफ का मुतालबा करते हैं वो अच्छे लोग नहीं हैं, और उनके शर से बचने के लिए जो कुछ उन्हें दिया जाएगा वो उनके हक में रिश्वत है। हज पर जाने वालों से तहाइफ लेने के बजाय खुशी खुशी ये कहना चाहिए कि आप हज के लिए जाएं तो हमें कुछ मत देना, अगर देना ही हो तो आबे जमजम का तोहफा दे देना, अगर आबे जमजम की बोतल भी ना दी तब भी हमारी तरफ से कोई नाराजी नहीं है। अगर हर रिश्तेदार इस तरह कह दे तो तहाइफ के बोझ से छुटकारा मिलने की वजह से हज पर जाने वाले के दिल से दुआएं निकलेंगी। याद रखिए, आबे जमजम मांगने को कोई भी रिश्वत नहीं कहेगा, इसलिए कि इसमें कोई शर वाला मामला ही नहीं है, क्योंकि ये पानी है। अलबत्ता अजवा खजूर लाने को कहेंगे तो वो महंगी होती है। हाजी, कीमती मुसल्ले, कीमती तस्बीहात, अजवा खजूरें, सूट पीस, चॉकलेट के पैकेट और खुदा जाने क्या क्या लाते हैं। तो जाहिर है इस तरह की चीजें आम तौर पर बंदा वाह वाह करके नहीं, आह आह करके देता है। इद्दत खत्म होने पर दावत करना, इसी तरह इद्दत खत्म होने पर दावतों को जरूरी समझना कि मामू या फुलां के यहाँ पहली दावत होगी, तो इस तरह के अंदाज लोगों ने अपने तौर पर घड़ लिए हैं। हाँ, अगर इन दावतों को जरूरी ना समझें और मामू भाई बहन वगैरह खुश दिली के साथ सिले रहमी यानी रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक और अल्लाह पाक की रिजा की नीयत से दावत करते हैं तो ये अच्छा है। ऐसी दावत भी इद्दत से निकलते ही जरूरी नहीं, बल्कि इद्दत के बाद जब चाहें कर सकते हैं, अगर ना भी करें तब भी हर्ज नहीं है। अपने तौर पर इस तरह के रस्म व रवाज बना लेना और फिर इन्हें जरूरी समझना ये गलत है, क्योंकि जब तक शरीयत का हुक्म ना हो कोई भी चीज जरूरी नहीं होती। सवाल, आजकल देखने में आ रहा है कि शादियों में जहेज लेने के लिए बड़ी फरमाइशें की जाती हैं और इसमें किसी किस्म का पछतावा भी नहीं होता, बल्कि दोनों हाथों से जहेज लिया जाता है और बड़ी फरमाइशें की जाती हैं कि फलां चीज बड़ी दे दो या अच्छी कंपनी की दे दो, अगर इसमें मजीद पैसे डालने होंगे तो हम दे देंगे वगैरह। लेकिन जब हक मेहर की बात आती है तो यही लोग शरीयत को पकड़ लेते हैं कि शरीयत हाथ से ना छूट जाए। इस हवाले से रहनुमाई फरमा दीजिए। नीज ये भी इरशाद फरमाइए कि शरई तौर पर मेहर कितना होना चाहिए और इस वक्त के हिसाब से शरई मेहर कितना बनता है। जवाब, मेहर की कम से कम मकदार 2 तोले 7.5 माशा
30 ग्राम 618 मिलीग्राम चांदी या इसकी रकम है। ज्यादा की कोई हद नहीं, जितना रखना चाहें रख सकते हैं। जहां तक बेटी को जहेज देने का मामला है तो माँ बाप जो जहेज की सूरत में अपनी बेटी को देते हैं ये देना सुन्नत है। खातून जन्नत हजरत बीबी फातिमा रदी अल्लाह अन्हा को भी जहेज दिया गया था और ये बात बच्चे बच्चे को मालूम है। बास समाजी इदारों वाले जहेज को माद अल्लाह लानत कहते हैं, ये बिल्कुल गलत है। अलबत्ता जहेज के लिए सामने वालों का मुतालबा करना कि ये भी चाहिए वो भी चाहिए, ये सब गलत है। इस सूरत में वालिदैन इनके शर से बचने के लिए ये सब देंगे और इन पर बोझ पड़ेगा और इनका दिल भी परेशान होगा, लिहाजा ऐसा मुतालबा हरगिज ना किया जाए। इस तरह मांगना अपनी जात के लिए मांगना है, ये और भी गलत है कि सवाल करना है देने वालों ने इसलिए दिया कि अगर नहीं देंगे तो ये लोग हमारी बच्ची को ताने देंगे कि तेरी माँ ने दिया क्या है। शौहर, सास या जिसकी वजह से भी इस तरह कुछ दिया जाएगा वो रिश्वत कहलाएगा। दावतों में वन डिश सिस्टम राइज होना मुफीद है। अमीर अहले सुन्नत दामद बरकातुम लालिया के करीब बैठे हुए मुफ्ती साहिब ने फरमाया, बाज़ बरादरियों के बारे में पता चला है कि इन लोगों में एक से जायद खाने करने पर पाबंदी है और ये भी तय है कि कौन सी डिश खिलानी है और किस तरह खिलानी है। इससे समझ आता है कि अगर बरादरी वाले इस तरह की कुछ पाबंदियां लगाएं और अमल भी करें तो काफी मसाइल हल हो सकते हैं। लेकिन बात वही है कि जब ये पाबंदियां लगाने वालों की खुद अपने सर पर आती है तो उनके अपने ही घर वाले मसाइल खड़े कर देते हैं और ये बेचारे आजमाइश में आ जाते हैं। अमीर अहले सुन्नत दामद बरकातुहुमुल आलिया ने फरमाया, ओ खाई मेमनों में शादी के मौके पर सारी बरादरी को दावत दी जाती थी और खाने में दाल चावल होते थे। इनके दाल चावल वाकई बड़े लजीज होते थे और सस्ते भी हो जाते थे। अब मालूम नहीं कि क्या सिलसिला होगा क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता खराबियां आती जा रही हैं। लोग ना जाने क्या क्या चीजें शामिल कर देते हैं और इनकी वजह से गरीब आदमी पिस जाता है। गोया ये चीजें तो जरूरी हो चुकी हैं, यानी खाने में 100 तरह की डिशें ना हो तो बदनाम हो जाएगा और बुरा भला सुनना पड़ेगा। लिहाजा इससे बचने के लिए बेचारा कर्ज लेगा, अगरचे सूदी कर्ज लेना पड़े मगर वो लेगा और ये सब करेगा। सवाल, आजकल लोग शादियों में दूल्हा और दुल्हन पर फूल बरसाते हैं, क्या ये इसराफ है? जवाब, शादियों में दूल्हा और दुल्हन पर फूल बरसाने को इसराफ नहीं कहेंगे क्योंकि इस पर उर्फ है। फूल पहनाए जाने को गुल पोशी और फूल निछावर करने को गुल पाशी कहते हैं। गुल पाशी उलमा पर बाकसरत होती है और अल्हम्दुलिल्लाह जुलूस मिलाद में भी होती है। दूल्हा दुल्हन पर गुल पाशी करना शरई तौर पर नाजायज नहीं है और इसे इसराफ भी नहीं कहा जा सकता, इसलिए कि गुल पाशी से खुशबू फैलती है और माहौल में एक कशिश और रौनक पैदा होती है, तो यूं इसका कुछ ना कुछ फायदा और मकसद है। अब लोग ये समझते हैं कि गुल पाशी करने से फूल पांव तले आएंगे, हालांकि ये फूल सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसीने से पैदा हुए हैं, लिहाजा गुलाब के फूलों की बेअदबी होगी तो ये एक अवामी तसव्वुर है। बाज़ रिवायत में ये है कि गुलाब का फूल सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक पसीने से पैदा हुआ है, लेकिन मुहद्दिसीन ने ऐसी रिवायात पर बड़ी जराह और बड़ा कलाम किया है और अक्सर मुहद्दिसीन के नज़दीक ये रिवायत मनघड़त है। बिलफर्ज अगर ये मान भी लिया जाए कि फूल बनने का सबब सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसीना है, तब भी शायद ये गुल पाशी के नाजायज होने की वजह ना बन सके। सवाल, अगर शादी वगैरह किसी तकरीब के मौके पर
फूल निछावर करने के लिए चारों तरफ बेपर्दा लड़कियां जमा हों तो? जवाब, यकीनन बेपर्दगी को रोका जाएगा। शादी में खाने की दावत तो जायज है, अब अगर इसमें ना महरम औरतें और मर्द मिलकर खा रहे हों और कह कहे लगाकर हंस रहे हों तो इसे कौन जायज कहेगा? शादी में फूल निछावर करना और खाने की दावत करना जायज है, अलबत्ता अगर इसमें कोई नाजायज हरकत दाखिल हो गई तो उसे नाजायज कहा जाएगा। सवाल, जौजा फौत हो जाए तो क्या सारा जहेज शौहर रख सकता है या नहीं? जवाब, जौजा फौत हो जाए तो शौहर या कोई और इसके जहेज वगैरह का तन्हा मालिक या हकदार नहीं हो सकता, बल्कि वो सारा सामान जो औरत की जाती मिल्कियत था इसके मरने के बाद शरई कानून के मुताबिक वरसा में तकसीम होगा। जैसा कि मेरे आका आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मौलाना शाह इमाम अहमद रजा खान रहमतुल्लाही अलैह फरमाते हैं, जहेज हमारे बिलाद यानी शहरों के उर्फ आम शाया से खास मिल के जौजा होता है जिसमें शोहर का कुछ हक नहीं, तलाक हुई तो कुल लेगी और मर गई तो इसी के वरसा पर तकसीम होगा। सवाल, बाज जगह ये रवाज है कि जहेज में दिए गए सामान को बाकायदा सजा कर मेहमानों के सामने पेश किया जाता है, बाज जगह एक शख्स खड़े होकर ऐलान भी कर रहा होता है कि ये सोने का सेट इतने तोले का है, ऐसा करना कैसा? जवाब, जहेज की नुमाइश करने में कोई शरई ममानियत तो नजर नहीं आती, अलबत्ता इसमें अखलाकी और मुआशरती खराबियां जरूर हैं। मुआशरे में नमूदो नुमाइश का शौक इस कदर सिरायत कर चुका है, मस्जिद में चंदा देते वक्त भी ख्वाहिश की जाती है कि नाम लेकर दुआ की जाए ताकि लोगों को भी पता चल जाए कि माँ बदौलत ने मस्जिद को चंदा देने का एहसान किया है। सवाल, आजकल बास जगहों पर जहेज की नुमाइश की जाती है और लोगों को जहेज दिखाने का बाकायदा एहतिमाम किया जाता है, क्या ऐसा करने में यतीम और गरीब बच्चियों की दिल आजारी नहीं है? जवाब, जहेज की नुमाइश करने को दिल आजारी नहीं कह सकते, अगर ऐसा हो तो फिर बिल्डिंग बनाना भी दिल आजारी का सबब होगा कि झुग्गी में रहने वाले का दिल दुखेगा, बल्कि झुग्गी बनाना भी मना हो जाएगा कि जो फुटपाथ पर पड़े हैं जिनके पास झुग्गी भी नहीं है उनका दिल टूट जाएगा, तो यूं दुनिया का निजाम ही रुक जाएगा। लिहाजा अगर किसी ने अल्लाह पाक की रजा के लिए दिल जोई और दीगर अच्छी नीयतों के साथ इतना जहेज दिया, वाह वाह और हुब्बे जा मकसूद नहीं है और वो चार आदमियों को जहेज दिखा भी देता है, तो इस पर किसी की दिल आजारी का हुक्म लगाना समझ में नहीं आ रहा, अलबत्ता इससे बचना बेहतर है। सवाल, बहन को जहेज में कौन सी किताब दी जाए? जवाब, सुभान अल्लाह, बहन को जहेज में तफसीर सिरातुल जिनान की 10 जिल्दें दे दीजिए, कुरान करीम की तफसीर घर में रखी रहेगी, जब भी बरकतें लुटाती रहेगी। इसमें आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मौलाना शाह इमाम अहमद रजा खान रहमतुल्लाही अलैह का तर्जमा कुरान कंजुल ईमान भी है, अगर खर्चा कम करना चाहें तो फिर बाहर शरीयत दी जा सकती है, या फिर तर्जमा कुरान कंजुल ईमान माँ खजानुल इरफान एक ही जिल्द में है, ये दिया जा सकता है। फैजान सुन्नत जिल्द अव्वल और इसके दीगर अबवाब मसलन गीबत की तबाहकारियाँ, नेकी की दावत, ये पूरा सेट भी दिया जा सकता है। जितनी कुतुब का मैंने अर्ज किया ये सारे सेट भी जहेज में दिए जा सकते हैं। लोग लाखों करोड़ों रुपए शादियों पर खर्च करते हैं और सोने का ढेर लगा देते हैं, अगर नेकियों का ढेर लगाने वाले असबाब भी चंद हजार रुपए खर्च करके दे दिए जाएं तो मदीना मदीना। घर में दीनी किताबें होंगी तो कभी ना कभी कोई तो खोल कर देखेगा कि ये क्या है, आने वाली नस्लें देखेंगी कि ये क्या है, घर के दीगर अफराद देखेंगे कि ये क्या है, लिहाजा जहेज में दीनी किताबें देनी चाहिए। सवाल, शादी में बहुत से लोग कीमती और महंगे गुलदस्ते तोहफे में देते हैं, क्या ये दुरुस्त है? जवाब,
शादी के मौके पर जो उल्टे सीधे तरह तरह के गिफ्ट्स तहाइफ दिए जाते हैं तो वो किसी काम के नहीं होते। मसलन आम तौर पर शादियों में शोपीस देते हैं या ऐसे कीमती गुलदस्ते देते हैं जिनमें आम तौर पर खुशबू नहीं होती, तो ऐसे गुलदस्ते देना जायज़ है। यूं ही ऐसे शोपीस देना भी जायज़ है जिनमें जानदार का पुतला ना हो, लेकिन ऐसी चीज़ों के फवाइद कम हैं। अब गुलदस्ते को बंदा क्या करेगा? मसलन हाजी उबैद रजा को किसी ने कीमती गुलदस्ता आकर दिया, अब हाजी उबैद रजा ने इसे क्या करना है? जजाकल्ला कहकर रख लेना है और फिर किसी को पकड़ा देना है। अगर कुछ देना ही था तो इसकी जगह कोई दीनी किताब दे देते, अगर कोई इमामा पहनता है तो उसको सूट पीस और इमामा दे देते, सुन्नत के मुताबिक पहनता रहेगा और नमाजें पढ़ता रहेगा। दावत इस्लामी के मकतबतुल मदीना में हजारों दीनी किताबें हैं, इनमें से कोई किताब हस्ब तौफीक खरीद कर के तोहफे में दे दी जाए। अगर शादी के गिफ्ट के तौर पर कोई किताब देनी है तो उस पर लिख भी दें कि फलां की शादी के मौके पर तोहफा या शादी मुबारक। अगर शादी मुबारक वगैरह लिख कर किताब देंगे तो उम्मीद है कि वो यादगार के तौर पर संभाल कर रखे और पढ़े। अगर दूल्हा पहले से दीनी माहौल में है तब भी किताब तोहफे में दें कि घर में कोई तो पढ़ेगा। मुसलमानों के घर में दीनी किताब जाएगी तो किसी किस्म का नुकसान नहीं पहुंचाएगी, बल्कि इंशाअल्लाहुल करीम कुछ ना कुछ कमा कर देगी। गीबत की हलाकत खेजियां के 17 हरूफ की निस्बत से मंगनी शादी में गीबतों की 17 मिसालें। जब रिश्ता तय करना होता है तो फरीकैन मीठे मीठे बनकर तरकीब बना लेते हैं, मगर इस दौरान भी और बाद में तो अक्सर गीबतों का सिलसिला रहता है। इसकी 17 मिसालें मुलाहिजा हों। बेमुरव्वत लोग हैं, घर आकर दावत देनी चाहिए थी, सिर्फ कहलवा दिया या फोन से ही गुजारा कर लिया। सास ने किसी को बुलाने के लिए भी नहीं भेजा, हमने इनको अपने यहाँ के लिए ज्यादा आदमियों को साथ लाने की दावत दी थी, मगर इन्होंने हमको बहुत थोड़े आदमियों की दावत दी है। मैं दावत में गया तो ससुर ने मुझे खास लिफ्ट नहीं दी, मुझे ये तक नहीं बोला कि और खाओ। लड़की वालों की तरफ से बहुत दिन हुए कोई दावत नहीं मिली, ये कोई तरीका है? कंजूस मक्खी चूस हैं, खाने का सिर्फ पतीला भिजवा दिया, देगा नहीं चाहिए थी। सास का दिल बहुत छोटा है, आम की सिर्फ एक ही पेटी भेजी और आम भी बस ऐसे ही थे। बड़े भाई के लिए घड़ी, बाजी के लिए सूट और अम्मी के लिए चादर की तरकीब थी, मगर हर चीज घटिया पकड़ाई वगैरह वगैरह। इनमें बाज तो वो गीबतें हैं जिनको शायद चोरी और सीना जोरी कहें तब भी गलत नहीं, क्योंकि अव्वल तो जिन चीजों के गिले शिकवे हो रहे हैं इनके अंदर अक्सर रिश्वत की भयानक आफत भी शामिल है। मसलन ये मुतालबात करना कि लड़के के भाई और वालिदैन को लड़की वाले ये चीजें देंगे तो ही हम रिश्ता करेंगे, तो ये रिश्वत हुई। लड़की वाले अगर तहाइफ नहीं देते तो लड़के वाले फरीक ताने महने देता है, लिहाजा अपनी लड़की को ससुराल वालों के शर से बचाने के लिए आम की पेटियां और खाने के पतीले वगैरह पेश किए जाते हैं। मेरे आका आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मौलाना शाह इमाम अहमद रजा खान रहमतुल्लाही अलैह फरमाते हैं, रिश्वत वो है जो बास कौमों में राइज है कि अपनी बेटी या बहन का रिश्ता किसी से उस वक्त तक नहीं करते जब तक खातिब यानी निकाह का पैगाम देने वाले से अपने लिए कोई चीज हासिल ना कर लें। नीज रिश्वत वो है कि कोई शख्स अपने जेरे विलायत यानी जेरे सरपरस्ती लड़की का रिश्ता तो कर दे, मगर अपने लिए कुछ लिए बगैर वो लड़की शोहर के हवाले ना करे। याद रखिए, रिश्वत हराम और जहन्नम में ले जाने वाला काम है। चुनाचे हदीस पाक में है, अर्राशी वल मुर्तशी फिन्नार,
यानी रिश्वत देने वाला और रिश्वत लेने वाला दोनों जहन्नमी हैं। रिश्वत से तौबा का तरीका, ए आशिकान रसूल, जिसने रिश्वतें ली हों अब नादिम है तो सिर्फ जबानी तौबा काफ़ी नहीं, तौबा के साथ साथ सारी रिश्वतें उनको लौटाना होंगी जिन जिन से ली हैं, और वो ना रहे हों तो उनके वारिसों को दे, उनका भी पता ना लगे तो फकीर को दे दे। रिश्वत की मजीद मालूमात के लिए फैजान सुन्नत जिल्द अव्वल सफ़ा 540 ता 554 का मुताला फरमा लीजिए। फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब तुम्हारे पास ऐसे लड़के का रिश्ता आए जिसकी दीनदारी और अखलाक तुम्हें पसंद हो तो उससे अपनी बेटी का निकाह करो, अगर ऐसा ना करोगे तो ज़मीन में फितने और लंबे चौड़े फसाद बरपा हो जाएंगे। हकीमुल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाही अलैह फरमाते हैं, लड़की के लिए दीनदार आदात व अतवार का दुरुस्त लड़का मिल जाए तो महज माल की हवस में और लखपति के इंतज़ार में जवान लड़की के निकाह में देर ना करो। अगर मालदार के इंतज़ार में लड़कियों के निकाह ना किए गए तो इधर तो लड़कियां बहुत कंवारी बैठी रहेंगी और उधर लड़के बहुत से बेशादी रहेंगे जिससे बदकारी फैलेगी और लड़की वालों को नंगो आर का सामना करना पड़ेगा। नतीजा ये होगा कि ख़ानदान आपस में लड़ेंगे, कत्लो गारत होंगे, जिसका आजकल जुहूर होने लगा है।